क्या भारत की इस रेलवे लाइन से चीन की टेंशन बढ़ सकती है? बिलासपुर मनाली लेह रेलवे लाइन, जिसकी लंबाई लगभग 489 किलोमीटर होगी, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को पूरे साल जोड़ने वाली भारत की सबसे महत्वपूर्ण रेल परियोजनाओं में से एक है। इस मेगा प्रोजेक्ट में 62 सुरंगें और 116 बड़े पुल बने जाएंगे, जबकि 55% रेलवे ट्रैक सुरंग के अंदर से निकलेंगे। तांगलंगला रेलवे स्टेशन लगभग 5,359 मीटर की ऊंचाई पर बनेगा, जो दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन बन सकता है। इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि सेना, हथियार, टैंक और जरूरी सामान सीमा तक पहले से कहीं ज्यादा तेजी और हर मौसम में पहुंचाया जा सकेगा। चीन ने तिब्बत में पहले से मजबूत रेल नेटवर्क और सड़क नेटवर्क बना के रखा है। ऐसे में भारत की यह परियोजना सीमा पर रणनीतिक संतुलन मजबूत करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है।